तो आज जैसे ही मैं अपने सेटअप पर आता हूँ तो मेरी इन चूजों पर नजर पड़ती है, जिसमें मुझे एक चूजा काफी बीमार लग रहा होता है। तो मैं उस चूजे को पकड़ लेता हूँ और देखता हूँ कि इसके पीछे कोई दाना निकला होता है और इसको सोकड़ा भी लगा होता है। और आज से मैं इसका मुकम्मल ट्रीटमेंट करूंगा, तो अगले पार्ट्स इसके आएंगे। तो उसके बाद मैं अपने ब्रीडर पेयर को भी खोल लेता हूँ और इनको दाना पानी डाल देता हूँ। तो अगर मेरे उस चूजे की ट्रीटमेंट का आपको पता हो तो कमेंट में जरूर बताना। और आज की हमारी वीडियो यहीं तक है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।